नमस्कार। जैसा कि आपको मालूम है कि विंटर का सीजन चल रहा है और इस वक्त कोल्ड एंड कफ सबसे ज्यादा सीवियर होता है। जब तक हम एलोपैथिक मेडिसिन लेते हैं वो ठीक रहता है, उसके बाद फिर दोबारा वो शुरू हो जाता है और बहुत दिनों तक एंटी एलर्जिक्स और ये सब लेना भी ठीक नहीं है। उसके उसके अपने साइड इफेक्ट्स होते हैं। एक छोटा सा नेचुरल मेडिसिन मैं आपको बता रहा हूँ जो आपको काफी मदद करेगी इन दोनों कंडीशंस को, कॉफ एंड कोल्ड को कंट्रोल करने के लिए। आप 5 से 6 काली मिर्च ले लीजिए, उसको ग्राइंड करके पाउडर बना दीजिए। 5 से 6 दानों का पाउडर तकरीबन 1/4 ऑफ टी-स्पून आता है। उसमें आप 1 चम्मच शहद मिक्स कीजिए और साथ में आधा चम्मच त्रिकटू, एक वर्ड में यूज कर रहा हूं जो हर नेचुरल मेडिसिन या आयुर्वेदिक दुकान पे मिल जाता है, त्रिकटू। इन दोनों को, त्रिकटू को और थोड़े से जो काली मिर्च का पाउडर है उसको आप 1 चम्मच शहद में मिला के, और वो आपको स्वेलो करना है। उसको मुंह में चबाना नहीं है, आपको उसको इस हिसाब से लेना है कि थोड़ा सा अंदर की तरफ आप लीजिए और उसको स्वेलो कर लीजिए। दिन में सिर्फ 1 या मैक्सिमम 2 बार कर सकते हैं। 2 से 3 दिन के अंदर अंदर आपका ये खत्म हो जाएगा। तो सर्दियों में एक सुपर नेचुरल मेडिसिन को यूज कीजिए और कोल्ड एंड कफ से बचिए। थैंक यू।